और अब हम आपको मिलवाने जा रहे हैं जमीन से 35,000 फीट की ऊंचाई पर हवा में जन्मे बच्चे से। सऊदी अरब से केरल के कोच्चि जा रही जेट एयरवेज की फ्लाइट में एक बच्चे का जन्म हुआ है। अच्छी बात यह है कि मां और बच्चा दोनों पूरी तरह से सुरक्षित हैं। तस्वीरों में दिख रहा ये नवजात बच्चा बेहद खास है। खास इसलिए क्योंकि इस बच्चे का जन्म 35,000 फीट की ऊंचाई पर विमान में हुआ है और अब ये बच्चा पूरी जिंदगी जेट एयरवेज के विमान में मुफ्त में सफर करेगा। दरअसल इस बच्चे की मां शनिवार को सऊदी अरब के दम्माम से जेट एयरवेज की फ्लाइट संख्या 9W569 में सवार होकर केरल के कोच्चि में अपने घर आ रही थी। फ्लाइट में अचानक वक्त से पहले ही महिला को प्रसव पीड़ा शुरू हो गई। विमान उस वक्त अरब सागर के ऊपर उड़ रहा था। क्रू मेंबर्स ने फ्लाइट में सवार केरल की एक नर्स की मदद से फ्लाइट में ही डिलीवरी करवाई। बच्चे के जन्म की वजह से फ्लाइट को कोच्चि की जगह मुंबई डाइवर्ट कर दिया गया। मुंबई पहुंचने के बाद महिला और बच्चे को अस्पताल में भर्ती कराया गया। अस्पताल के मुताबिक मां और बच्चा दोनों ही ठीक हैं। ये पहला मौका है जब भारत में इतनी ऊंचाई पर फ्लाइट में किसी बच्चे का जन्म हुआ है। जेट एयरवेज ने इस बच्चे को आजीवन फ्री पास देने का ऐलान किया है। मतलब ये बच्चा जिंदगी भर जेट एयरवेज के विमान में मुफ्त में सफर कर सकता है। ये है एबीपी न्यूज, आपको रखे आगे।